फीडबैक रहेगा पेपर को लेके? पेपर इजी था पहला वाला, तो बस मैथ हार्ड था, थोड़ा लेंदी था। रीजनिंग इजी था, जीके भी इजी था पिछले साल से, और बस। और ये जो अभी टाइपिंग हुई किस टॉपिक पे था वो वो पैसेज वगैरह? टाइपिंग अभी रेस्टोरेंट ऑनलाइन जो सब कुछ आ रहा है, रेस्टोरेंट वगैरह। हाँ, कैसे उसके टेक्स्ट कैसे थे? इजी था, सारा इजी था। नंबर्स नहीं थे, नहीं। कुछ और एक्स्ट्रा कैरेक्टर? numbers वगैरह भी ज़्यादा नहीं थे, एक्स्ट्रा कैरेक्टर्स भी नहीं थे, बस कैपिटल्स थे और स्मॉल लेटर्स थे, बस। फुल स्टॉप। कुछ टाइम रह गया अब कि पूरा? नहीं, 2 बार रिव्यू भी कर लिया, बस कीबोर्ड थोड़ा हार्ड था। हाँ। कितना टोटल लेटर था? 2000। 2000। और कितने टाइम मिले? 15 मिनट्स। और जो करंट अफेयर्स का सवाल था जो फर्स्ट शिफ्ट में, वो कैसा था? फर्स्ट शिफ्ट में पिछले साल से कंपैरेटिवली इजी था। इजी था। हाँ। कितने अटेम्प्ट हो पाए थे आपके? मेरे हुए अभी 23 अटेम्प्ट किए हैं, 2 छोड़ दिए। दो छोड़ दिया हाँ। जीएस सेक्शन से। हाँ, जीएस में। एंड ओवरऑल? ओवरऑल मेरा 54 था पहले वाले में, मैथ रीजनिंग में, और इंग्लिश में सारे किए, और जीके में 23। ओके, लास्ट क्वेश्चन, हाउ विल रेट दिस पेपर? आउट ऑफ 10, 6। 6। इजी था। इजी है। हाँ। ओके, आई विश के रिजल्ट हो ऑल द बेस्ट। थैंक यू। कैसा फीडबैक रहेगा पेपर को देख के? पेपर मैथ टफ था और रीजनिंग इजी था, इंग्लिश भी इजी था और जीके मॉडरेट था। अच्छा, मैथ्स को क्या कॉम्प्लिकेटेड बना रहा है? मैथ में टफ ज़्यादा नहीं है, लेंदी क्वेश्चन ज़्यादा दे रहा है। मतलब कैलकुलेटिव है थोड़ा? हाँ हाँ, कैलकुलेटिव है और बड़ा बड़ा क्वेश्चन है। बड़ा किस किस टॉपिक से सवाल रहे थे मैथमेटिक्स में? मैथ में तो लगभग हर टॉपिक से क्वेश्चन था, और टाइम डिस्टेंस का, टाइम वर्क का क्वेश्चन था, और भी एडवांस मैथ से? एडवांस मैथ में अलजेब्रा का क्वेश्चन था। कुछ क्वेश्चन छोड़ना पड़ा था, लगभग सारे लड़के ही 4-5 क्वेश्चन तो सबके ही छूटे हैं। अच्छा, आपने कितना अटेम्प्ट किया टोटल? टोटल मैथ रीजनिंग में तो 53 किए और उसमें पूरा कर दिए, लेकिन एक्यूरेसी उसमें पूरा नहीं है। अच्छा, आपके अकॉर्डिंग पेपर कैसा रहा इस बार का? पेपर इस बार मैथ ज़्यादा टफ था। मैथ टफ। हाँ बाकी अच्छा रहा। हाँ। और टाइपिंग टेस्ट कैसा रहा? टाइपिंग टेस्ट ठीक रहा, टाइम से पहले ही कर लिए थे। कैसा टेक्स्ट कैसा लगा आपको? टेक्स्ट इजी देता है, ज़्यादा टफ नहीं देता। कुछ एक्स्ट्रा कैरेक्टर, लेटर्स, हाइफन? नहीं, कुछ नहीं था। यहाँ तक कि वो नंबर की भी नहीं था, सिर्फ ये टाइपिंग करना था नॉर्मल। आई विश के रिजल्ट हो ऑल द बेस्ट। ओके, थैंक यू। बैक पेपर को लेकर? बहुत बढ़िया रहा। बहुत बढ़िया। कितने हुए अटेम्प्ट फर्स्ट पेपर में? फर्स्ट में मैथ में 26, रीजनिंग 30, 56 अटेम्प्ट टोटल फर्स्ट सेक्शन। काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड बताया जा रहा है मैथ। मैथ काफ़ी अच्छा था, काफ़ी कैलकुलेटिव पेपर रहा। और अभी का टाइपिंग टेस्ट कैसा रहा? टाइपिंग टेस्ट सही था। कैसा था टेक्स्ट, कैसा था, इजी था या फिर थोड़ा डिफिकल्ट? इजी था। कैसा स्पीड रहा, कैसा मेंटेन रहा? स्पीड 2000 मारना था, 2000 2 मिनट पहले 13 मिनट में मार दिए। और बाकी सवाल जैसे कि इंग्लिश के, जीएस के, वो कैसे सवाल रहे थे? इंग्लिश जीएस मॉडरेट था, इंग्लिश इजी, जीएस मॉडरेट, और मैथ रीजनिंग काफ़ी अच्छा था। आपको कितना सवाल लगता है कि सब कोई बना लेगा इतना आसानी से? मिनिमम 100 क्वेश्चन तो सब कोई करेगा मिनिमम। और आपके अकॉर्डिंग ओवरऑल पेपर को कैसा लगा? तो ओवरऑल पेपर मॉडरेट है। मॉडरेट। हम आशा करते हैं कि आपका हो इसमें सिलेक्शन। ऑल द बेस्ट। थैंक यू। कैसा लगा पेपर आज का? अच्छा था। इस बार क्या रहेगा डिसाइडिंग फैक्टर? पिछले साल तो जीएस था। नहीं, मैथ्स रहेगा। इस बार मैथ मैथ्स रहेगा। क्या कारण है? मैथ थोड़ा कैलकुलेटिव था। कैलकुलेटिव था। हाँ। सब कोई बता रहे डिफिकल्ट है। कौन सा सब्जेक्ट से सवाल रहा है ज़्यादातर? ये स्टैटिक्स प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन रहा था ज़्यादा, पिछले बार से ज़्यादा अच्छा था इस बार। स्टैटिक्स और प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन। रीजनिंग वगैरह नॉर्मल ही था, इंग्लिश भी ठीक था, इंग्लिश इजी था, मैथ्स ही डिसाइडिंग फैक्टर रहेगा। अच्छा, और जीएस कैसा रहा? जीएस नॉर्मल ही था, जीएस मैचिंग वगैरह से क्वेश्चन था, एसिड वगैरह साइंस का क्वेश्चन था। टाइपिंग टेस्ट अभी? टाइपिंग टेस्ट इजी था, टाइपिंग टेस्ट नॉर्मल ही था। नॉर्मल था। हाँ। टेक्स्ट कैसा था? थोड़ा डिफिकल्ट था या फिर आसान? स्पेशल कैरेक्टर्स वगैरह नहीं था, इजी टेक्स्ट था, सारा टाइपिंग करने में कोई दिक्कत नहीं था। अच्छा, किस टॉपिक से था? ये टॉपिक वगैरह ये कुछ शायद, क्या आपको ऐसा याद नहीं आ रहा है कुछ? देख के जस्ट जल्दी टाइप कर रहे थे। जी जी।
चलिए, हम आशा करते हो सिलेक्शन, ऑल द बेस्ट। हाँ थैंक यू। कैसा रहा पेपर, पेपर 1 और अभी का क्या सीन रहा? सब ठीक रहा सब ठीक रहा। जी। क्वेश्चंस कैसे रहे? क्वेश्चन भी मॉडरेट कर सकते हैं, मॉडरेट मॉडरेट। जी। ठीक है। कैसा सवाल था मैथ्स वगैरह का? इजी ही था, मतलब मॉडरेट वही बोले ना, मॉडरेट मतलब टाइम कंज्यूम 2-4 क्वेश्चन था, ज़्यादा नहीं। हाँ हाँ 2-4 क्वेश्चन। कितने अटेम्प्ट हो पाए हमने 26 अटेम्प्ट किए हैं मैथ्स? मैथ्स में। ओवर रीजनिंग ओवर 117 117। जी। ओवरऑल पेपर आपके अकॉर्डिंग कैसा रहा? मॉडरेट मॉडरेट। मॉक वॉक लगा रहे थे, जी जी जी, अगर उससे हम कंपेयर करें तो कैसा था पेपर? वैसे ही आया है। वैसा ही है। हाँ उसे थोड़ा सा इजी है, थोड़ा सा थोड़ा सा इजी। थोड़ा सा इजी। अच्छा। जीएस कैसा रहा? जीएस जिसके बारे में तो मत बोलिए, मतलब ठीक ही रहा, इजी ही था। हाँ कितने मतलब जो अच्छे से पढ़ा था, हम तो 17 बनाए हैं 17 बनाए। जी। कितने मार्क्स होप कर रहे हैं? 315 के आसपास 315 के आसपास। जी। टाइपिंग में कोई डिफिकल्टी हुई? नहीं कोई कोई डिफिकल्टी डिफिकल्टी नहीं। नहीं। किस तरीके का जो टाइपिंग का टेक्स्ट था वो कैसा था? वो मतलब रिसेंट का ही था, कोई रिपोर्ट ही था शायद। कोई रिपोर्ट मतलब पेपर कटिंग से कुछ हाँ था? मतलब कि अर्थ और मून के बारे में था। अच्छा। हम्म। और कुछ एक्स्ट्रा कैरेक्टर वगैरह? नहीं कुछ वैसा नहीं था। कुछ भी ऐसा नहीं। ठीक है। हम आशा करते हैं कि आपका हो सिलेक्शन, ऑल द बेस्ट। थैंक यू।